क्या आप जानते हैं कि रेलवे स्टेशन पर समुद्र तल से ऊंचाई क्यों लिखी होती है? अगर नहीं जानते तो चलिए जानते हैं। जानने से पहले अगर आप अपनी प्यारी माँ से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। समुद्र तल से ऊंचाई की जानकारी हमें कई मायनों में महत्वपूर्ण होती है। ये जानकारी इंजीनियरों को ट्रैक बनाने में मदद करती है ताकि ट्रेन की रफ्तार और सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। यात्रियों के लिए भी ये जानना जरूरी है क्योंकि ऊंचाई से कई बार मौसम और वातावरण पर असर पड़ता है। अब आपके पास दो रास्ते हैं, आप इस वीडियो को स्क्रॉल कर दें या ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब कर लें।